हाँ जी भाइयों, क्या हाल सभी के। ये है लास्ट पार्ट अपनी R15 को रिबिल्ड एंड रिस्टोर करने का। ये लोग अपनी बाइक का लास्ट काम गियर लीवर ब्रैकेट और गियर लीवर को चेंज करके अपनी बाइक का काम कंप्लीट कर देंगे। तो फिर हम लोग चल देते हैं सर्विस सेंटर अपनी बाइक का सामान लेने। सर्विस सेंटर पहुंच जाते हैं। सर्विस सेंटर से सामान लेके हम लोग चल देते हैं घर। घर पहुंचने के बाद अपनी बाइक से पुराना वाला ब्रैकेट खोलने लगते हैं। ब्रैकेट निकालने के बाद उसमें से फुटरेस्ट और गियर लीवर निकाल लेते हैं। फिर न्यू ब्रैकेट की अनबॉक्सिंग करने के बाद उसमें न्यू फुटरेस्ट और न्यू गियर लीवर लगा देते हैं। ब्रैकेट में सारी चीज लगाने के बाद ब्रैकेट अपनी बाइक में फिट कर देते हैं। ब्रैकेट फिट करने के बाद अपनी बाइक में स्टॉक मिरर भी लगा देते हैं। आई होप गाइस आप लोगों को रीबिल्ड एंड रिस्टोर सीरीज पसंद आई होगी। ये तो बस शुरुआत थी, असली कमबैक तो अब शुरू होगा। मिलते हैं नेक्स्ट सीरीज में एक न्यू सरप्राइज के साथ। तब तक के लिए स्टे सेफ एंड राइड सेफ गाइस।